अस्सलाम वालेकुम फ़ैन, मैं हूं आपका होस्ट मोहसिन खान अब्बासी और आप देख रहे हैं एम ट्रैक्टर्स इन्फॉर्मेशन यूट्यूब चैनल। आज ये आप दोस्तों के लिए लेके आया हूं अलगाज़ी 65 HP का रिव्यू 2020 मॉडल है दोस्तों। तो वीडियो के साथ रहिएगा दोस्तों, तो इंशाल्लाह आपको ये वीडियो पसंद आने वाली है। तो मुकम्मल इसकी डिटेल से इन्फॉर्मेशन और इसकी प्राइस भी आपको वीडियो के एंड में मिलने वाली है। दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो शुरू करते हैं। तो चलें दोस्तों, करते हैं शुरू। फ्रंट से दोस्तों सबसे पहले आप इसकी लुक देख सकते हैं कि फ्रंट से कैसी लुक दे रहा है ट्रैक्टर। फ्रंट से दोस्तों अच्छी लुक दे रहा है। बम्पर कह लें और जंगला भी, सॉरी बम्पर ही है इसका, तो ये जंगले वाला डिज़ाइन है। बम्पर अच्छा लगा हुआ है इसे। राइट साइड से शो कलर आपको नज़र आ रहा होगा, बेहतरीन कलर दे रहा है। ज़ीरो कंडीशन में गाड़ी खड़ी है जी। ऊपर से भी आपको दिखा देते हैं दोस्तों ताकि आपकी तसल्ली हो जाए। ये दोस्तों सलेंसर वगैरह और एयर क्लीनर को भी आप नज़र डाल सकते हैं। तो दोस्तों ये पावर स्टीयरिंग है। स्पिंडल की बात की जाए तो स्पिंडल आपके सामने है इसके। टायर बिल्कुल अच्छी कंडीशन में खड़े हैं। फ्रंट है दोस्तों जनरल में मिलने वाले हैं आपको इसके। रिम की कंडीशन भी आपको नज़र आ रही होगी दोस्तों। चेसी कलर बेहतरीन खड़ा है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। डेल्फी में आपको इसका पंप मिलने वाला है, डीजल पंप डेल्फी का है दोस्तों। ये देख सकते हैं दोस्तों ब्रेक्स वगैरह इसकी, और दोस्तों ये गियर बक्सा वगैरह भी आप देख सकते हैं इसका। कहीं से कोई दोस्तों कलर वगैरह नहीं किया गया, संभली वगैरह, ये बिल्कुल कलर इसका जेन्युइन नज़र आ रहा है मुझे। तो अब आपको दोस्तों इसका डैशबोर्ड भी दिखा देते हैं। डैशबोर्ड का रिव्यू भी आप दोस्तों कर सकते हैं, देख सकते हैं। सीट भी दोस्तों अच्छी कंडीशन में है। मॉडी गार्ड की बात की जाए तो दोस्तों बिल्कुल ज़ीरो कंडीशन में खड़ा है मॉडी गार्ड भी इसका। साइड से भी देख सकते हैं आप। बैक टायर की दोस्तों बात की जाए तो बैक टायर भी आपको इसके जनरल में मिलने वाले हैं। 14, 9, 13, 28 के टायर हैं दोस्तों इसके बैक टायर। रिम की कंडीशन भी VIP है। बैक से ये आपको नज़र आ रहा होगा दोस्तों। बैक से इसकी दोस्तों लाइट भी आप देख सकते हैं। अब आ गए दोस्तों हम इसकी बैक साइड पे। तो बैक साइड से टॉप लिंक इन्होंने उतार के रखी है दोस्तों। ये टॉप लिंक आपको साथ में मिल जाएगी इसके। अब आप नज़र डाल सकते हैं इसकी ट्यूब, और दोस्तों आंडे वगैरह आप तसल्ली से इसके चेक कर सकते हैं, क्योंकि बाद में आपको कोई टेंशन ना हो, वीडियो में आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन इसकी मिल जाए। ये दोस्तों आपको ट्यूब और हांडे और ये लिंक वगैरह भी देख सकते हैं दोस्तों। लेफ़्ट साइड की बात की जाए तो दोस्तों लेफ़्ट साइड भी बेहतरीन मॉडी गार्ड है, अच्छी कंडीशन में है लेफ़्ट साइड का भी। और ये छतरियाँ ये लगी हुई हैं जालियाँ वगैरह से। लेफ़्ट साइड का बैक टायर भी दोस्तों जनरल में है दोस्तों, सेम ही कंडीशन है, बिल्कुल बिल्कुल सेम कंडीशन में खड़ा है दोस्तों। लेफ़्ट साइड का रेयर टायर भी दोस्तों देख सकते हैं। लेफ़्ट साइड से दोस्तों शो का कलर भी आपको नज़र आ रहा होगा। प्रेशर हैंडल दोस्तों, वो प्रेशर भी चेक कर सकते हैं, अच्छी कंडीशन में खड़ा है। गाड़ी दोस्तों बिल्कुल साफ़ सुथरी गाड़ी है दोस्तों।
ये दोस्तों आपको मुकम्मल लुक नज़र आ रही होगी। लेफ़्ट साइड से मुकम्मल आपको लुक इसकी दिखा देते हैं और राइट साइड से भी। और ये दोस्तों राइट साइड से भी आप मुकम्मल इसकी लुक देख सकते हैं कि कैसा ट्रैक्टर लग रहा है। मुकम्मल इसका लुक आपको दिखा दिया है दोस्तों, देख सकते हैं मुकम्मल लुक। बेहतरीन गाड़ी है, खूबसूरत गाड़ी खड़ी है दोस्तों। तो ये था दोस्तों रिव्यू इसका। तो अब आपको इसकी डिमांड बता देते हैं। और ये लेटर पे गाड़ी है दोस्तों, कागज़ वगैरह इसके नई कापी वगैरह नहीं बनी हुई, लेटर है जी। तो दोस्तों डिमांड की बात की जाए तो 11.25 लाख रुपए दोस्तों इसकी डिमांड है। ऑनर की डिमांड 11.25 लाख रुपए। तो दोस्तों नंबर भी आपको दे देते हैं, जो भाई लेना चाहे रब्ता कर सकते। 0300 पूरा 78 20 577, ये दोस्तों नंबर है। 030078205777, ये दोस्तों नंबर है। इंशाल्लाह होगी अगली वीडियो में मुलाकात दोस्तों। तो इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़, नासिर खुदा हाफ़िज़ दोस्तों।